अस्सलाम वालेकुम। सेहत के चैनल पर खुशामदीद। एक ऐसा प्लेटफॉर्म जिसमें मैं आपको सेहत के मुख्तलिफ मसाइल से मुतालिक बहुत सारी मुफीद मालूमात और कीमती रिसर्च फराहम करते हैं। टिनाइटिस के ऊपर आज हम बात करेंगे और ये एक ऐसी चीज़ है, एक ऐसी कानों में आने वाली आवाज़ें हैं जिनका हकीकत से ताल्लुक़ नहीं होता। ये आवाज़ें सॉफ्ट और मध्यम भी हो सकती हैं और बहुत ऊंची भी हो सकती हैं। ये वक्तन फ़वक्तन भी आ सकती हैं और मुस्तकिल भी सुनाई दे सकती हैं। सुनने वाला इंसान एक अजीब अज़ियत और तकलीफ से गुजर रहा होता है, क्योंकि मुस्तकिल उसके कान में जैसे कोई बजर बज रहा हो या कोई विसल सीटी बजा रहा हो या कोई मुस्तकिल एक ट्रेन के चलने का एक शोर हो, तो इस तरह का एक मुस्तकिल शोर उसको अपने कानों में सुनाई दे रहा होता है, जिसकी वजह से वो एक शदीद अज़ियत का शिकार होता है। तो इसको हम किस तरह से थोड़ा बहुत रिकवर कर सकते हैं, या ये कि इसको हम कुदरती तौर पे किस तरह मुकम्मल ठीक कर सकते हैं, या ये कि हम टिनाइटिस को किस तरह थोड़ा बहुत इसको कॉप कर सकते हैं, थोड़ा सा इसके सिम्टम्स को ठीक कर सकते हैं। आज की वीडियो में मैं आपको इसका बहुत ही ज़बरदस्त ट्रीटमेंट बताऊंगी और ये भी बताऊंगी कि आपने उसको किस तरह खाना है उस सप्लीमेंट को, और किस तरह वो आपके लिए ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। टिनाइटिस की ट्रीटमेंट के लिए टिपिकली आमतौर पे दो तरह की मेडिकेशंस दी जाती हैं, या तो गाबापेंटिन होती है या फिर क्लोनापेन होती है। इन दोनों मेडिसिन्स के अंदर जो एक मैकेनिज्म काम कर रहा होता है, वो क्या होता है कि वो गाबा को इंक्रीज करता है। अब मैं आपको सिंगल एक लाइन में समझाने की कोशिश करूंगी कि गाबा क्या होता है। गाबा असल में आपके ब्रेन के अंदर नर्वस सिस्टम को कूल डाउन, काम, तसल्ली, सुकून देने के लिए आपके बिल्कुल सेंट्रल नर्वस सिस्टम के बीच में आप समझें कि एक चीज़ बैठी हुई होती है, एक ऐसा हार्मोन बैठा हुआ होता है जो कि आपके नर्वस सिस्टम को कूल डाउन करता है। ठीक है, ये आपको स्ट्रेस से भी रिलीफ देता है, बहुत ज़्यादा बर्डन हो जाए आपके दिमाग के ऊपर उससे आपको रिलीफ देता है। तो गोया ये जो गाबा होता है इसका डायरेक्ट लिंक होता है आपके टिनाइटिस के साथ। जब भी आपकी बॉडी के अंदर, ये एक स्टडी में देखा गया है कि गाबा के लेवल लो होते हैं, तो वहीं से आपको कानों के अंदर बहुत ज़्यादा शोर सुनाई देना शुरू हो जाता है। गाबा के साथ एक जो दूसरी चीज़ काम करती है वो ग्लूटामेट है। ग्लूटामेट और गाबा बिल्कुल ऑपोजिट काम करते हैं। जो गाबा है ये क्या करता है, ये कूल डाउन करता है, जबकि जो ग्लूटामेट है ये स्टिमुलेट करता है, ये मुतहरिक करता है, ये जगाता है, ये एक्टिव रखता है। बिल्कुल चेंज इन दोनों का फंक्शन है। गोया जो गाबा है वो इनहिबिटरी न्यूरोट्रांसमीटर है और जो ग्लूटामेट है वो एक्सिबेटरी न्यूरोट्रांसमीटर है। अब गाबा सप्लीमेंटेशन के साथ मसला ये है कि ये आपके ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस नहीं कर पाते, जिसकी वजह से क्या होता है कि ये चूंकि आपके ब्रेन में पेनिट्रेट नहीं कर पाते, तो आपको जो असरात मिलने चाहिए, आपको जो फायदे मिलने चाहिए, आपको वो फायदे नहीं मिल पाते। ठीक है, इसका सबसे अच्छा तरीका ये है कि आप जो अमीनो एसिड है टोरीन, उसका इस्तेमाल करें, क्योंकि टोरीन आपके ब्लड में जाके गाबा में टर्न कर लेता है, गाबा में चेंज हो जाता है, और ये बिल्कुल वही फंक्शन करता है जो कि आपके बॉडी के अंदर जाके गाबा सप्लीमेंट नहीं करने थे। लेकिन चूंकि गाबा डिजॉल्व नहीं होता, पेनिट्रेट नहीं होता, जबकि टोरीन जो है ये फौरन आपका ब्लड ब्रेन बैरियर को पेनिट्रेट कर जाता है, और इस तरह से आपके ब्रेन के अंदर ये वो इफेक्ट देता है जिसकी वजह से टिनाइटिस के जो सिम्टम्स है वो बेहतर होने लगते हैं। लेकिन इसकी दो शराइतें। पहली शर्त क्या है कि आपने इसको एम्प्टी स्टमक लेना है, खाली पेट आपने इसको इस्तेमाल करना है। और दूसरा क्या है कि मैंने आपको बताया था कि गाबा के ऑपोजिट जो चीज़ काम कर रही है ग्लूटामेट, आपने अपने खुराक के अंदर उसको कम लेना है। ग्लूटामेट जो है ये तीन तरह की जो खुराकें उनके अंदर बहुत ज़्यादा होता है। पहली जो खुराक है वो है जो कि प्रोसेस्ड फूड होता है, या ये कि जो फर्मेंटेड फूड होता है, या फिर जो कि प्रेशर कुकर के अंदर बनाया जाता है। इन तीन तरह के अंदर ग्लूटामेट बहुत ज़्यादा होता है। फिर इसी तरह एमएसजी फूड के अंदर भी ग्लूटामेट बहुत ज़्यादा होता है, उसको अवॉइड करें। और तीसरा वो ड्रिंक्स, वो जो भी एनर्जी ड्रिंक है, रूह अफ़ज़ा, कोई भी किसी भी तरह के जो ड्रिंक हैं जिनके अंदर एस्पार्टम यूज़ हुआ हो, उसके अंदर भी ग्लूटामेट बहुत ज़्यादा होता है।
कहने का मकसद ये है कि ये चीज़ें आपकी बॉडी के अंदर जाके ग्लूटामेट को इंक्रीज कर देती हैं, ठीक है। इसके अंदर आपके सोए जितने भी तरह के जो सॉस हैं, सोया सॉस है, फिश सॉस है, वो आते हैं। फिर इसी तरह इसमें वे प्रोटीन, सोया प्रोटीन आइसोलेट, टेक्सचर्ड प्रोटीन, हाइड्रोलाइज प्रोटीन, ये सारी की सारी जो प्रोटीन है ये भी आपकी बॉडी के अंदर जाके ग्लूटामेट को इंक्रीज कर देती हैं। तो इसलिए आपने इन दो चीज़ों में एहतियात करनी है। और आप देखेंगे कि जिस तरह आप टोरिन को जब आप इस्तेमाल करेंगे तो आपके जो सिम्टम्स हैं वो आहिस्ता आहिस्ता कूल डाउन होने लगेंगे, आपको जो शोर सुनाई देता है वो कम होने लगेगा। और मे भी अगर आप अपनी डाइट में, अपनी खुराक में मज़ीद एहतियात बरतें तो जो टिनाइटिस है वो बिल्कुल आपको खैर बात कह देगा। अगर आपको आज की वीडियो पसंद आई है तो लाइक करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को दबा दें ताकि बहुत सारी और कीमती मालूमात के लिए आपको मेरे चैनल का नोटिफिकेशन मिलता रहे। स्टे हेल्दी एंड टेक केयर।